मैं गौरव विश्वास रख के मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। ठीक है, पहले तो अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हम हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपके लिए ऐसे गेम से रिलेटेड इंटरेस्टिंग वीडियोस और लाते रहते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा शैडोगन आपका एंड्रॉइड में फ्री में कैसे करना है। पहले मैं आपको उसके प्ले स्टोर पर प्राइस दिखा देता हूँ। ये शैडोगन डेड जोन है, जिसे आप हो सके आप फ्री में इंस्टॉल कर खेल सकते हैं, क्योंकि फ्री में है। बट वो मेरा वाईफाई है, देखो नेट ऑन कर ली, नेट ऑन नहीं है मेरा। तो इसी फिर सर्च करके देखते हैं शैडोगन। तो आप चाहे तो इसको फ्री में इंस्टॉल कर सकते हैं शैडोगन डेड जोन, पर इसका रियल गेम ये रहा शैडोगन, जो प्ले स्टोर पर 340 रुपये में आप देख सकते हैं। पर मैं आपको बताऊंगा इसको फ्री में डाउनलोड कैसे करना है। ठीक है, आप अपने ब्राउज़र को ओपन करेंगे। गूगल को ओपन करेंगे और सर्च करेंगे शैडोगन सॉरी आप सर्च करेंगे shadowgun safdl.com। जो पहला लिंक खुलेगा आप उसे ओपन करेंगे और SFDL के पेज पे पहुंचेंगे। उसमें आपको नीचे चले जाना है। आपको यहाँ पर कुछ बहुत सारे जीबी के फाइल दिखा, जैसे एंड्रीनो, माली या फिर पावर विया। तो आपका जो भी जीपी आप उसके टाइप पे जो है टैगर है, जो भी आपका है आप उसमें इंस्टॉल करेंगे। मेरा माली है तो मैंने माली डाउनलोड किया है। तो आपको यहाँ पर 3 फाइल दिखा रही होगी, 3 फाइल APK, मोड APK और डाटा। तो कि पहली वाली फाइल डाउनलोड करनी है, जो भी आपका जीपीयू का। ठीक है, डाउनलोड कर लेंगे आप। और आपसे लास्ट वाली फाइल डाउनलोड करनी है, जो मोबाइल डाटा है। आप इधर फाइल डाउनलोड कर लीजिए, मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा हुआ है। उसके बाद आप अपने ES फाइल एक्सप्लोर को ओपन करेंगे और उस फोल्डर को ओपन करेंगे जहाँ पर डाउनलोड करके रखा हुआ है। ये रहा। ठीक है, अब अपने APK फाइल को इंस्टॉल कर लेंगे। देख सकते हैं APK फाइल इंस्टॉल हो चुकी है। उसका क्या करेंगे आप अपने डाटा फाइल को ओपन करेंगे। उसमें ESG व्यू है और ऊपर की तरफ आपको एक एक्सट्रैक्ट का ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, आप उस पर क्लिक करेंगे। फिर थर्ड ऑप्शन चूज पाथ, HDR पे क्लिक करके एंड्रॉयड एंड OBB का फोल्डर सेलेक्ट करके आपको ओके पे क्लिक करना है, ओके पे। और इसकी प्रोसेसिंग स्टार्ट हो जाएगी। को थोड़ी देर रुकना पड़ेगा, वेट करना पड़ेगा दोस्तों। सक्सेस, मेरा जो फाइल है वो फुल्ली एक्सट्रैक्ट हो गया। उसका क्या करेंगे आप अपने गेम को लॉन्च करेंगे। शैडोगन हो सकता है पहले बार जब आप इसको ओपन करें तो हो सकता है टाइम लग जाए। ठीक है, टाइम लगना जायज़ है, क्योंकि बहुत
John, are you there? Yeah, I am. The module's destroyed. You picking anything up on your scanners yet? I still cannot initiate scanning sequence. We are being jammed. Which means the good doctor is expecting us. Yes, and the nuclear missiles were also an excellent indicator. Sarah? Was that sarcasm? No, I will attempt to locate alternate frequencies. Sarah out.